नमस्कार, शिक्षालय में आप सभी का बेहद स्वागत है। मेरा नाम है रेणु यादव। मेटल्स नॉन मेटल्स का एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आइए सॉल्व करते हैं। सोडियम रिएक्शन विद वाटर। आप कहेंगे कि क्वेश्चन कहाँ है? क्वेश्चन इसके आगे मैं बताती हूँ। क्वेश्चन कई तरीके से आ सकता है। वो पूछ सकते हैं व्हाट विल हैपन व्हेन सोडियम रिएक्ट्स विद वाटर। वो पूछ सकते हैं व्हाई इज कोल्ड वाटर यूज्ड व्हेन यू रिएक्टेड विद सोडियम। तीसरा, वो ये पूछ सकते हैं कि ये जो रिएक्शन है ये बहुत ज़्यादा विगरस क्यों होती है। चौथा, ये भी पूछ सकते हैं कि व्हेन सोडियम रिएक्ट्स विद वाटर कौन सी गैस रिलीज होती है। ठीक है, और ये भी पूछ सकते हैं कि इज दिस एंडोथर्मिक रिएक्शन या एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इन दुनिया भर के सवालों का एक ही जवाब है। जवाब है इसके इक्वेशन में। इक्वेशन लिखने के लिए हमें रिएक्टेंट्स को लिखना पड़ेगा। रिएक्टेंट्स है मेरे पास सोडियम और कौन है, H2O, वाटर। सोडियम और वाटर। एक मिनट दीजिए मुझे, लाइट चली गई है, लेट मी चेक द क्वालिटी। ठीक है, आपको दिखाई तो दे ही रहा है। सोडियम और वाटर रिएक्ट करेंगे। ठीक है, अब रिएक्शन करने के लिए आप ये बात समझिए कि सोडियम को इस डेफिनेटली सोडियम अपने आयनिक फॉर्म में टूटेगा और ये भी अपने आयनिक फॉर्म में टूटेंगे। ठीक है ना। अब ये भी बात बहुत क्लियर है कि क्योंकि ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है तो इन दोनों ने कंबाइन कर लेना चाहिए। लेकिन विलन कौन है? हाइड्रोजन। यहाँ पर हाइड्रोजन आयन। तो क्या सोडियम, मैं ऐसे समझाऊं अगर, क्या सोडियम इस हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर पाएगा, क्या इसकी जगह ले पाएगा? उसका जवाब है रिएक्टिविटी सीरीज KNaCl, MgAl, Zn, Sn, Pb, H। CuHg, AgAu भी होती है, उसकी बात हम नहीं करेंगे। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है H और हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सोडियम। ठीक है ना। क्योंकि सोडियम रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है और हाइड्रोजन से तो बहुत ही ऊपर है, इसका मतलब ये हुआ कि हाइड्रोजन से स्ट्रॉन्ग है, हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव है। स्ट्रॉन्ग इन द सेंस ज़्यादा रिएक्टिव है। इसमें ये क्षमता है कि ये हाइड्रोजन को उसकी जगह से हटा दे, यानी सोडियम में ये क्षमता है कि ये हाइड्रोजन को उसकी जगह से हटा दे, या फिर सोडियम आयन हाइड्रोजन को हटाकर उसके पार्टनर के साथ बिजनेस कर सकता है। ठीक है, जिन बच्चों को बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है उनको रिएक्टिविटी सीरीज, जिसे हम एक्टिविटी सीरीज कहते हैं, बार बार रेफर करने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो बार बार सुनिए। इसका मतलब कि अब ये Na पॉजिटिव, H पॉजिटिव या फिर सोडियम हाइड्रोजन की जगह ले सकता है। चलिए, जब हमने वाटर को तोड़ा तो H पॉजिटिव OH नेगेटिव आया, इसका मतलब Na पॉजिटिव OH नेगेटिव के साथ कंबाइन कर सकता है। इक्वल अपोजिट वैलेंसीज है तो डेफिनेटली प्रोडक्ट बन जाएगा NaOH। ठीक है, और यहाँ पर है H पॉजिटिव। मैंने आपको पहले भी बताया है, रिएक्टेंट साइड में अगर आप H पॉजिटिव देखेंगे, प्रोडक्ट साइड में आप H2 लिख दीजिए। ठीक है ना। ये हमने बेसिक कॉन्सेप्ट है, हमने पहले भी इसको डिस्कस किया है। अगर आप चाहें तो पुराने लेक्चर्स सुन सकते हैं, और ना समझ में आए अगर यहाँ से तो आप मुझे दोबारा पूछ लीजिएगा। प्लस लॉट ऑफ हीट इज रिलीज्ड। ठीक, इसका मतलब ये हुआ कि कुल मिला के अगर मैं चाहूँ इसको फेयर लिखना तो Na प्लस H2O गिव्स NaOH प्लस H2 प्लस हीट। ठीक है, मैं सब बताऊंगी कि हमने हीट क्यों लिखी। पहले हम इस इक्वेशन को बैलेंस कर दें। मेरे पास यहाँ Na1 है, यहाँ पर मेरे पास है Na1, यहाँ मेरे पास ऑक्सीजन 1 है और इस तरफ मेरे पास ऑक्सीजन 1 है। बढ़िया चल रहा है सब कुछ। यहाँ हाइड्रोजन मेरे पास 2 हैं, लेकिन इस तरफ हाइड्रोजन कितने हैं? 2 और 1 3। मसला हो गया गड़बड़। ऑड और इवन वाला जब भी मसला हो तो उसको सॉल्व करने के लिए ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए जो इन दोनों को बराबर कर दे। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि हमें सब कुछ बराबर चाहिए। ऑड और इवन का मसला आ रहा है तो चलिए सबसे पहले हम हाइड्रोजन को ही बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। तो मान के चलिए मैं यहाँ पर 2 लगाती हूँ, तो मेरे यहाँ 2 लगाते ही हाइड्रोजन हो गए 4। चलो, अगर हाइड्रोजन 4 हो गए तो ऑक्सीजन भी तो 2 हो गए हैं। तो ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए मुझे यहाँ 2 लगाना पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि इन पोजीशंस को तो हम छेड़ नहीं सकते। तो अब ऑक्सीजन मेरा यहाँ भी 2 हो गया, यानी ऑक्सीजन यहाँ भी 2 हो गया, ऑक्सीजन यहाँ भी 2 हो गया। चलिए, हाइड्रोजन यहाँ कितना हो गया? 4। हाइड्रोजन कितना हो गया? 2 दूनी 4। और यहाँ कितना हो गया? 2 तो ये और 2 ये हो गए। हाइड्रोजन के लिए भी तो 2 यूनिट यूज होगा ना, इसका मतलब 4। तो हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गया, बढ़िया बात है। अब मसला है सोडियम का। सोडियम यहाँ तो हो गए 2 और यहाँ रह गया 1, तो इसको 2 बनाने के लिए हम यहाँ पर 2 लिख देंगे। यानी हमारी जो बैलेंस्ड इक्वेशन है वो है 2Na प्लस 2H2O एरो 2NaOH प्लस H2 एंड लॉट ऑफ हीट इज रिलीज्ड। चलिए, तो व्हाट हैपेंस व्हेन सोडियम रिएक्ट्स विद वाटर? सोडियम हाइड्रोक्साइड इज फॉर्म, हाइड्रोजन गैस इज लिबरेटेड एंड लॉट ऑफ हीट इज रिलीज्ड। ठीक है, अब हमारे अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं जो मैंने आपको बताया था। ये तो हो गया व्हाट विल हैपन। नेक्स्ट है कि हम कोल्ड वाटर ही क्यों इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है ना। हम गर्म पानी या ल्यूकवार्म वाटर इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम कोल्ड वाटर इस्तेमाल करते हैं। हालांकि लेबोरेटरीज में टैप वाटर भी ले लेते हैं, लेकिन टैप वाटर भी आप मान के चलिए कि ठीक है, ओके, गर्म तो नहीं होता, गुनगुना तो नहीं होता। तो ये जो वाटर है, ये वाटर कोल्ड लिया जाता है। क्यों? क्योंकि सोडियम ना रिएक्टिविटी सीरीज में आप देख रहे हैं कितना ऊपर है, सिर्फ उसके ऊपर पोटेशियम है, बहुत रिएक्टिव है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, बहुत हीट रिलीज करता है, खुद से हीट रिलीज करता है वाटर के कांटेक्ट में आने पे। इसलिए हम कोल्ड वाटर लेते हैं ताकि रिएक्शन हमारा बहुत ही ज़्यादा विग्रस ना हो जाए। इसका मतलब एक एक्सप्लोजन जैसा ना हो जाए, ठीक है। होता है एक्सप्लोजन, वो भी बताऊंगी। तो कोल्ड वाटर समझ में आ गया। अब बात है कि एक्सोथर्मिक क्यों होता है रिएक्शन। अब यहाँ पर आ जाती है आपकी मेन कहानी। आपने लिया यहाँ पर पानी, आपके पास यहाँ पर वाटर है, कोल्ड वाटर। इस कोल्ड वाटर में आप बिल्कुल छोटा सा सोडियम का टुकड़ा डालेंगे ना, तो अक्सर ये एक्सपेरिमेंट तो हम करवाते हैं, पोटेशियम के साथ ये एक्सपेरिमेंट बिल्कुल भी नहीं करना है, भूलकर भी नहीं करना है। तो ये हमारा, हमने सोडियम डाला और सोडियम डालने के बाद जैसा ही हमने इसमें सोडियम डाला, हम जो टेस्ट ट्यूब का मुंह है, ओपनिंग है, उसको बंद कर लेते हैं। आपको दिखाई देगा कि जैसे ही आप टेस्ट ट्यूब में जिसमें पानी था उसमें छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा बेमालूम टुकड़ा भी डालेंगे तो आपको बुलबुले नजर आएंगे। वो बुलबुले किस चीज़ के होते हैं? हाइड्रोजन के, ठीक है ना। और ये अंगूठे से आपने टेस्ट ट्यूब बंद कर रखा है, इस अंगूठे पे आपको प्रेशर फील होने लगेगा। फिर हम एक बर्निंग मैच स्टिक लेकर आएंगे, जलती हुई तीली लेकर आएंगे, और वो तीली आप थोड़ी दूर पर ही रखेंगे टेस्ट ट्यूब से। अंगूठे को हटाएंगे तो एकदम पॉप साउंड आएगा। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन ने ऑक्सीजन के साथ मिलकर एक्सप्लोड कर दिया है, ठीक है ना। मतलब इट कैचेस फायर, ऑफ कोर्स इट कैचेस फायर। तो यहाँ पे ढेर सारी गैस रिलीज होती है, और वो गैस जब ऑक्सीजन के साथ एक्सप्लोड करती है तो पूरे लेबोरेटरी में पॉप साउंड सुनाई देता है, ठीक है ना। लॉट ऑफ हीट इज रिलीज। भाई आपको अंगूठे पे क्या महसूस हो रहा था? आपको गर्माहट भी तो महसूस हो रही थी। जो गैस लिबरेट हो रही है उसका तो प्रेशर था, वो गर्माहट, पूरा टेस्ट ट्यूब गर्म हो जाता है, पूरा टेस्ट ट्यूब गर्म हो जाता है। तो गर्म हो जाता है का मतलब क्या हुआ? बहुत हीट रिलीज हो रही है। बिकॉज हीट इज रिलीज, इसलिए आप यहाँ पर हीट लिखते हैं। बिकॉज हीट इज रिलीज, इसलिए ये रिएक्शन आपकी एक्सोथर्मिक होती है। What type of reaction is this? एक्सोथर्मिक रिएक्शन। यानी आपने जैसे ही सोडियम वाटर के कांटेक्ट में आया, हीट रिलीज हुई। जिसमें हीट रिलीज होती है वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। जिसमें हीट देनी पड़ती है रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए, वो एंडोथर्मिक होता है। तो हीट इज रिलीज, एक्सोथर्मिक। दूसरा, क्योंकि सोडियम ने हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाया है, इसलिए ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी कहलाया जाता है। दिस इज ऑल्सो नोन एज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है ना। चलिए, तो हमारा ये था कि वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या होगा। कोल्ड वाटर क्यों लेते हैं हमने डिस्कस कर लिया। रिएक्शन बहुत ज़्यादा विग्रस क्यों होता है? क्योंकि सोडियम बहुत रिएक्टिव होता है, लॉट ऑफ हीट इज रिलीज, इसलिए ये एक्सोथर्मिक भी होता है। वेल, तो हमारा क्वेश्चन हो गया, बैलेंसिंग हो गई, सब हो गया। एक मिनट रुकिए। क्यों? क्योंकि आपको कुछ सिंबल्स दिखाई देंगे आपकी किताब में, उनको आप समझ सके। सोडियम के साथ यहाँ बाजू में लिखा होगा S, यानी ये इंडिकेट करता है कि सोडियम सॉलिड है। मेटल सॉलिड ही होते हैं, एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहे हैं। वाटर लिक्विड फॉर्म में होता है, इसलिए ब्रैकेट में आपको L लिखा मिलेगा। लेकिन NaOH के साथ आपको ब्रैकेट में AQ लिखा मिलेगा, यानी कि एक्वस। क्यों? क्योंकि भैया आपने टेस्ट ट्यूब लिया था, उस टेस्ट ट्यूब में पानी था, वाटर, उसमें आपने सोडियम का एक टुकड़ा डाल दिया था, ठीक है ना। ये एक्सपेरिमेंट टम्बलर में भी कर देते हैं। तो क्योंकि अब जो आपका सोल्यूशन बना वो बन गया NaOH, लेकिन बेस कौन था? पानी था ना। पानी में मिलने से ही तो NaOH बना, इसलिए इस NaOH के साथ हम AQ लिखते हैं, एक्वस। वाटर के साथ ही हम बस लिक्विड लिखेंगे। बाकी अगर पानी में घुलकर बनने से कोई भी सोल्यूशन तैयार होता है तो एक्वस लिखेंगे। हाइड्रोजन के ब्रैकेट में आपको गैस लिखी मिलेगी, जो इंडिकेट करता है कि ये गैस है। प्लस आप हीट लिखना डेफिनेटली ना भूलें, जिससे आप ये इंडिकेट करते हैं कि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। ऑल्सो हम इसमें स्पेसिफिकली हीट लिबरेट हो रही है वो बता रहे हैं। अब एक चीज और सुनिए, आपसे पूछा जा सकता है कि व्हेन सोडियम रिएक्ट्स विद वाटर, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड ही क्यों बनाता है। रिएक्टिविटी सीरीज में जो एलिमेंट्स ऊपर हैं, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, और भी केसेस डिस्कस करेंगे, कैल्शियम भी डिस्कस करेंगे। ये जो हाईली रिएक्टिव एलिमेंट्स है ना, ये सारे के सारे वाटर के साथ रिएक्ट करके मेटल और हाइड्रोक्साइड ही बनाते हैं, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड ही बनाएंगे। सॉरी, मैं नाम लिखना भूल गई हूँ। ये कहलाया जाता है हमारा सोडियम, नामकरण भी तो करना था। ये वाटर है, ये क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड, स्पेसिफिकली मेटल हाइड्रोक्साइड। ये क्या है? ये है हाइड्रोजन,
और ये तो हीट है ही, ठीक है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सोडियम हाइड्रोक्साइड ही क्यों बनाया जाता है, मेटल हाइड्रोक्साइड ही क्यों बनाता है, मेटल ऑक्साइड क्यों नहीं बनाता, तो आप कहेंगे कि सोडियम मेटल हाइड्रोक्साइड बनाता है या सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है क्योंकि वो रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है, बिकॉज इट इज हाईली रिएक्टिव, ठीक है। सो सोडियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म्स, sodium reacts with water to form sodium hydroxide because sodium is highly reactive and highly reactive metals when react with water form sodium hydroxide। जो highly reactive metals होते हैं वो पानी के साथ react करके metal hydroxide ही बनाते हैं। सोडियम के केस में सोडियम हाइड्रोक्साइड बना, पोटेशियम के केस में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। इन दोनों ही केसेस में हमने ठंडा पानी लिया है। कुछ एलिमेंट्स ऐसे होंगे जो गर्म पानी के साथ रिएक्ट करेंगे, कुछ एलिमेंट्स ऐसे होंगे जो पानी के साथ ही रिएक्ट नहीं करेंगे, स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे। जैसे जैसे आप इक्वेशंस और चैप्टर में आगे बढ़ेंगे आपको सब समझ में आ जाएगा। ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा, मैं ऐसी उम्मीद करती हूँ। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो पूछ लीजिएगा। बड़े वीडियोस को शॉर्ट में डाल देते हैं, शॉर्ट्स के साथ डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं, आप चाहें तो देख लीजिए। पूरा चैप्टर प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप चाहें तो पूरा लेसन समझ सकते हैं। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो बेहिचक मुझसे पूछिए ताकि मैं आपके डाउट को क्लैरिफाई करके आपका संबंध केमिस्ट्री से बहुत अच्छा बना सकूं। मैं नहीं चाहती कि आप रट्टाफिकेशन करें, रट्टाफिकेशन की कोई गुंजाइश है भी नहीं, ठीक है। बाकी केमिस्ट्री से अपनी केमिस्ट्री अच्छी बनाइए, शिक्षा ले आइए। अगली बार मिलने तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, सकारात्मक रहिए और आपकी जय होगी, ऐसा यकीन रखिए। नमस्कार।